पहाड़ों के उस पार जो आसमान को छूते थे और दरियाओं के उस पार जो चांदी की वादियों को काटते थे, एक शहर बसा हुआ था जो दुनिया के किसी और शहर जैसा न था। उसकी गलियां सफ़ेद संगमरमर से बनी थीं, उसके फव्वारे शफ़ाफ पानी से गंगनाते थे और उसकी फ़ज़ाओं में हमेशा लाल गुलाबों की खुशबू बसी रहती थी। हर सुबह जब पहली रोशनी शहर के मीनारों को छूती तो हज़ारों गुलाब हर बाग, हर छत और हर बालकनी में खुल जाते। शाम ढलने वो बंद हो जाते और अगली सुबह फिर से खिल उठते। इस शहर के लोग यकीन रखते थे कि ये गुलाब एक खुदाई नामत हैं। उनका मानना था कि ये फूल गम को अपने साथ ले जाते हैं और सिर्फ खुशी बाकी रहती है। कोई रोता न था, कोई गम मनाता न था और कोई दर्द की बात न करता था। ये शहर रोज़ामीरा कहलाता था, लाल गुलाबों का शहर। इन लोगों में एक नौजवान लड़की भी रहती थी जिसका नाम अरवा था। वो खामोश, गहरी सोच रखने वाली और दूसरों से मुख्तलिफ थी। वो उन सवालात पर गौर करती जिन पर कोई बात करने की हिम्मत न करता। बचपन में उसे वो रात याद थी जब उसका भाई बीमार होकर मर गया था। उसने अपनी माँ के आंसू देखे थे जो चंद लम्हों में खशक हो गए थे जैसे ही खिड़की के बाहर गुलाब खिले और उनकी खुशबू कमरे में फैल गई। माँ फिर मुस्कुराने लगी थी, जैसे कुछ हुआ ही ना हो, जैसे उसका बेटा कभी था ही नहीं। वो रात अरवा के दिल पर एक बोझ बन गई। ये खुशी कैसी खुशी है, वो सोचती, जो हमारा गम छीन लेती है उससे पहले कि हम उसे महसूस भी कर सकें। ये सवाल उसके साथ परवान चढ़ा। जब दूसरे हंसते और गा करते थे, वो उनकी आंखों में खालीपन देखती थी, एक खोखली खुशी, एक निकाब जो उनके चेहरे पर जमा हुआ था। एक शाम जब सूरज सरख शफक में डूबा हुआ था, अरवा शहर के एक भूले बिसरे कोने में जा निकली। वहां उसने एक लोहे का पुराना दरवाज़ा देखा जो बीलों में छुपा हुआ था। उसके अर्धगर्द के गुलाब सियाह पड़ते जा रहे थे और उनकी खुशबू भारी थी। उसने दरवाज़ा धकीला और अंदर दाखिल हुई। ये जगह बुजुर्ग लोग मरझाए हुए बाग कहा करते थे। बाग के बीचों बीच एक सियाह कनवा था, खशक और फटा हुआ, जिसके किनारे पर कुछ अल्फाज कंदा थे। यहाँ दिल का आईना सो रहा है, जो उसे देखेगा वो सच को जान लेगा। अरवा का दिल तेज धड़कने लगा। क्या ये वो जवाब था जिसकी वो बरसों से तलाश में थी? उसी रात एक चिराग हाथ में लिए वो दोबारा उस कन्वे पर आई। उसने झांका और खाली अंधेरा न पाया, बल्कि एक शीशा देखा। ये पानी नहीं था बल्कि एक आईना था, हमवार और लामहदूद, जो उसका चेहरा नहीं बल्कि उसकी रूह दिखा रहा था। पहली बार उसने हकीकी गम महसूस किया, भारी, काटने वाला, लेकिन सच्चा गम। उसने अपने भाई को देखा जो मुस्कुराता हुआ आहिस्ता आहिस्ता मुट रहा था। उसने अपनी माँ की हंसी देखी, खोखली और झूठी। उसने अपनी तन्हाई देखी जो मुस्कुराहटों के पीछे छुपी हुई थी। उसके घटने कांपने लगे, आंसू उसकी आंखों से बहने लगे, गर्म, कड़वे मगर आज़ाद करने वाले। और फिर रोते रोते वो हंस पड़ी। ये हंसी वो नहीं थी जो गुलाब देते थे, बल्कि दिल की गहराई से निकलने वाली खुशी थी जो सच्चाई से जन्म लेती है। यही तो हमने खो दिया है, उसने सरगोशी की, महसूस करने का हक। अगली सुबह वो भागती हुई बाजार पहुंची और सबको पुकार कर कहा, ये गुलाब हमें खुशी नहीं देते, ये हमारा गम चरा लेते हैं और साथ ही हमारी असल खुशी भी। आओ दिल का आईना देखो। शहर के पुजारी दौड़ कर आए, गुस्से में चलाए, उसे खामोश करो, ये जहर फैला रही है। गुलाब हमारी नजात हैं। लेकिन हुजूम में जस्तजू जाग उठी। सदियों में पहली बार किसी ने गुलाबों के खिलाफ आवाज़ उठाई थी। एक एक करके लोग अरवा के पीछे चलने लगे। वो दरख्तों के बीचों बीच उस पुराने बाग तक पहुंचे जहां वो कनवा मौजूद था। जब लोगों ने आईने में झांका तो उनके पर्दे हट गए। वो मर्द जो अपनी बीवियों को भूल गए थे, घुटनों के बल गर गए। माएँ अपने दफन बच्चों को याद करके चीख उठें। बाप अपने दुख और नाकामियां याद करके कांपने लगे। पहले तो पूरा शहर आहों और गिरियावजारी से गूंज उठा। पुजारी चीखे कि बर्बादी आ गई है। लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता एक और आवाज़ उभरी, हंसी की। वो हंसी जो खोखली नहीं थी बल्कि रहाई की थी। लोगों ने पहली बार गम और खुशी को एक साथ महसूस किया। गुलाब मरझाने लगे, उनकी खुशबू मिट गई, उनकी पंखड़ियां मिट्टी में बिखर गईं। वो शहर जो कभी गम नहीं जानता था, अब रोने और हौसले दोनों से जिंदा हो गया। हफ्ते गुजर गए। रोज़ामीरा अब गुलाबों की खुशबू वाला शहर न रहा, बल्कि रोटी, मिट्टी, बारिश और आग की खुशबू से बसने लगा, जिंदगी की असल खुशबू। लोगों ने अपनी जिंदगियां नए सिरे से तामीर करना शुरू की। वो एक दूसरे को गम में सहारा देते और खुशी में साथ हंसते। एक सुबह जब सूरज सुनहरी रोशनी के साथ अभरा अरवा बाजार में खड़ी थी। बच्चे आज़ाद होकर खेल रहे थे,
एक बूढ़ा अपनी बांसुरी बजा रहा था और दो औरतें साथ बैठी नर्म आंसू बहा रही थीं, मगर उनके चेहरे मुस्कुराहट से रोशन थे। सदियों बाद पहली बार रोज़ा मीरा वाकई जिंदा था। अरवा ने अपनी डायरी में लिखा, वो खुशी जो गम के बगैर हो एक खोखला ख्वाब है। असल खुशी तब मिलती है जब हम दर्द को भी महसूस करें। दिल भूलने के लिए नहीं बना, ये टूटने और फिर जुड़ने के लिए बना है। यही इंसान होने का तोहफा है। यूं रोज़ा मीरा का नाम बदल गया। अब वो लाल गुलाबों का शहर नहीं, बल्कि सच्चे दिल का शहर कहलाने लगा। सबक, वो जिंदगी जिसमें गम ना हो असल खुशी नहीं दे सकती। जब हम दर्द और खुशी दोनों को कबूल करते हैं, तभी हकीकी आज़ादी और ताकत हासिल करते हैं।